बेटा तुम आ गया, दे दो मेरा पैसा। पैसा नहीं देके तुम चला गया, दे दो पैसा। हाँ देता हो ना तुमको, तुम ऐसा मांगते हो कि मैं नहीं देता हूँ। ये लो पैसा, कितना चाहिए पैसा तुमको, ये लो कितना चाहिए पूरा ले लो ये पैसा, नहीं चाहिए। ओ मुन्नी तुम कब आया? आज तो खुशी खुशी बेटी भी आ गया। हाँ माँ, हाँ माँ, मैं भी आ गया माँ। चलो चलो खाना बनाएंगे और खाएंगे। चलो चलो बहन भी आ गया, चलो मटन भी ला लिया, चिकन भी ला लिया, पूरा अच्छा से बनाओ और हम लोग खाएंगे। ठीक है चलो बेटी, आओ आओ मेरे साथ में आओ मम्मी। तुम भी बैठो यहाँ मुन्नी। खाना पक गया? वाह इतना जल्दी, वाह इतना सारा इतना जल्दी बन गया। हाँ मैं और मम्मी ने बनाया। वाह आज तो बेटी आते। हाँ आने से क्या हुआ, मैं तो बनाता हूँ ना डेली। सुन रहे हो, बेटी आते ही पूरा स्पीड